हाय, सो लेट्स अनबॉक्स माय नायका का पार्सल एंड यू मस्ट बी थिंकिंग कि मैं इतना रेडी होकर क्यों बैठी हूँ, क्योंकि मैं एक कोलैबोरेशन का मेरे को शूट करना था। लाइक एक नहीं 2-3 शूट थे जो मुझे आज कंप्लीट करने थे। तो उस टाइम पे मुझे पार्सल रिसीव हुआ और इसमें मेरी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो बहुत टाइम से विश लिस्ट में थी। सबसे पहले मैंने ये स्विस ब्यूटी का प्राइमर मंगाया है जो कि एक मैक का ड्यूप है और जो कि आपके बेस को ना बहुत डूई बना देता है। और मेरे पास एक था और वो खत्म हो गया था, दैट्स वाई मैंने इसको दोबारा से ऑर्डर किया है। एंड यू कैन सी कि हाथ पे लगाने के बाद कितना ऐसे शाइन आ जाता है इससे। सेकेंड, आई ऑर्डर दिस ये ऑर्डिनरी का ये सीरम एंड मेरे फेस पे ओपन पोर्स हैं जिनसे मैं थोड़ा सा परेशान हो गई थी। तो आई थॉट लाइक मुझे इनको ठीक करना चाहिए। यूज करके मैं इसका रिव्यू डेफिनेटली करने वाली हूँ। उसके बाद थर्ड चीज जो कि मेरे बहुत टाइम से विश लिस्ट में थी, दैट इज ये रेने का ब्लूम परफ्यूम। मैंने इसके बारे में इंस्टाग्राम पे बहुत सारी वीडियो देखी हैं कि ये एक बहुत लग्जरी ब्रांड का एक ड्यूप है, बट इसकी फ्रेग्रेंस अच्छी है, बट मेरे लिए थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग है क्योंकि मुझे बहुत लाइट फ्रेग्रेंस पसंद है। दैट्स इट फॉर टुडे। सब्सक्राइब फॉर